सो भाई ये है डीजी टेक का माइक और इसका जो नॉइस कैंसिलेशन फीचर है वो अपने आप बाय डिफॉल्ट इसमें ऑन रहता है। तो आपको दिखा, ये देख लीजिए ऑन है। तो आप में से बहुत से लोगों ने मैंने आज ही वीडियो डाली इसकी, एक वीडियो इसकी आपको मिलेगी यूट्यूब में मेरे चैनल पे भौमिक वाइब डेली व्लॉग्स में, एंड सेकंड आपको मेरी इंस्टा आईडी पे मिल जाएगी भौमिक_व्लॉग। और ये मैंने आईडी अपनी चैनल भौमिक वाइब्स डेली व्लॉग के डिस्क्रिप्शन में नीचे मेंशन कर रखिए। आप जाके वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हो, व्हाट्सएप चैनल में फॉलो कर लेना। वहाँ पे मैं कुछ ना कुछ फोटो या पोल्स डालते रहता हूँ और बहुत जल्द आपको मेरे अपकमिंग ब्लॉग्स इस माइक के साथ दिखेंगे। डिजिटेक का ये DMW01 Pro सीरीज है। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर वीडियो फैमिली मेंबर्स, एंड बाकी आपको बताइए फॉलो करना मत भूलना ऑन इंस्टा एंड व्हाट्सएप एंड बोट लिंक, दोनों के लिंक मैंने चैनल के डिस्क्रिप्शन में गिवन दे रखा है। और चैनल का नाम है भौमिक वाइब्स डेली व्लॉग। भौमिक वाइब्स डेली व्लॉग में के डिस्क्रिप्शन में। थैंक यू।